तो दोस्तों पोको X2 में एक नया अपडेट मिल चुका है, एक स्क्रीन रिकॉर्डर को। तो आपको मैं दिखा देता हूँ। इस अपडेट के बाद थोड़ा बहुत मेजर चेंज आया है स्क्रीन रिकॉर्डर में। आपको मैं दिखा देता हूँ सेटिंग पर जाके। आपके मोबाइल में आया है तो आप ज़रूर कर लीजिएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। इस अपडेट के बाद स्क्रीन रिकॉर्ड का एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम फिक्स हुआ है, जो हम माइक में जो हमारा इंटरनल साउंड जो डबल साउंड फिक्स हो जाएगा। इसके बाद आपको मैं दिखा देता हूँ। मैं एक नया फीचर आया है इसमें, थोड़ा फीचर ऐड कर दिया है इसमें। आपको मैं दिखा देता हूँ स्क्रीन रिकॉर्ड में जाकर। इस अपडेट के बाद स्क्रीन रिकॉर्ड प्लस पॉइंट ये कि इसका इंटरनल साउंड क्वालिटी का बग फिक्स किया गया है, और इसमें एक फ्रेम रेट का जो ये था लिमिट था, इसको बढ़ा दिया गया है। इसका 30 FPS था, अब 90 FPS तक इसका बढ़ा दिया गया है। तो पहले 30 FPS था, इसके बाद 48 FPS, 60 FPS और 90 FPS भी ऐड कर दिया गया है। इस अपडेट के बारे में कैसा लगा हमारा वीडियो, कैसा लगा आपको, कमेंट करके ज़रूर बताना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय।